बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल हमीदास हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स पर। आज मैं आपके लिए लौंगों से नज़ले ज़ुकाम और खांसी का इलाज बताऊंगी। लौंगे इतनी फ़ायदेमंद हैं कि आप इसे यूज़ करेंगे ना तो आप हैरान रह जाएंगे कि इसमें कितने फ़ायदे हैं। जब आपको छींकें आएँ, बहुत ज़्यादा छींकें आएँ जो रुकती नहीं हैं, फिर आपको पता है नाक से पानी भी बहना शुरू हो जाता है, वो नज़ला हो, ज़ुकाम हो, जो भी हो, आप ये लौंगे डालें। इस तरह लौंगों का ये मैंने पाउडर बना लिया है। ये आप जब कहवा बनाएं, रात में सोने से पहले कहवा बनाएं। कहवा में एक चुटकी, इस तरह एक चुटकी लेकर और उसमें कहवे में डालकर आप पी लीजिए। आप देखिएगा सुबह उठेंगे आप बिल्कुल फ्रेश उठेंगे। आपकी जो भी नज़ला ज़ुकाम होगा और छींकों की बीमारी होगी वो इंशाल्लाह गायब हो चुकी होगी। आप मेरी ये टिप ज़रूर यूज़ कीजिएगा। अभी सर्दियाँ भी हैं, आप देखिएगा सर्दी में ये कितना फ़ायदा करेगा आपको। आप ये यूज़ करके देखिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि इसने कहाँ तक आपको फ़ायदा पहुँचाया। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।